हमने पिछली क्लास में स्टडी किया है कि किस तरह से हम क्वाड्रेटिक इक्वेशंस को सॉल्व कर सकते हैं और क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने के हमने 3 मेथड स्टडी किए। फर्स्ट मेथड में हमने स्टडी किया था कि किस तरह से मिडिल टर्म को स्प्लिट करके हम उसे सॉल्व कर सकते हैं। सेकेंड मेथड पे हमने स्टडी किया था कि किसी भी इक्वेशन को, क्वाड्रेटिक इक्वेशन को परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करके हम किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। फिर थर्ड मेथड हमने देखा था, एक फॉर्मूला हमने स्टडी किया था और उस फॉर्मूले के बेसिस पर हम किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करते थे। आज की क्लास में हम स्टडी करेंगे नेचर ऑफ रूट्स। जो हम किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करते हैं और उससे हमें जो रिज़ल्ट मिलते हैं, जो वैल्यूज़ मिलती हैं अननोन की या हम कहें वेरिएबल की, तो मैंने आपको बताया था कि वो जो वैल्यू हमें मिलती है उसे हम कहते हैं रूट्स। तो वो रूट्स किस नेचर के होते हैं और कब वो ग्रेटर होंगे 0 से, कब 0 से स्मॉलर होंगे, कब 0 होंगे, ये सभी हमें देखना है। अगर उसकी वैल्यू 0 है तो उस कंडीशन पर उसका नेचर क्या है, अगर वो नेगेटिव है तो उस कंडीशन पर नेचर क्या है, अगर पॉजिटिव है तो उस कंडीशन पर नेचर क्या है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लिखते हैं कि अगर कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है ax² प्लस bx प्लस c इज इक्वल टू 0, इस तरह का कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन है और हमें इसके रूट फाइंड करने हैं, तो फॉर्मूला हमने स्टडी किया है x इज इक्वल टू माइनस बी प्लस माइनस रूट ऑफ b² माइनस 4ac अपॉन 2a। ये हमने स्टडी किया है और इसी से हम किसी भी रूट को फाइंड करते हैं अगर हमें इस तरह से क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिलता है। अब अगर हम यहाँ पर देखें तो इसमें जो टर्म्स हमें मिल रहा है दैट दिस b² माइनस 4ac, तो b² माइनस 4ac इसे हम कहते हैं डिस्क्रिमिनेंट और इसे इंडिकेट करते हैं कैपिटल D से। तो जब ये डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू नेगेटिव होगी, पॉजिटिव होगी या 0 होगी, उसके बेसिस पर हम रूट्स के नेचर डिसाइड करते हैं। देखिए, अगर हम यहाँ से कंसीडर करें b² माइनस 4ac इज ग्रेटर देन 0, दैट मीन्स b² माइनस 4ac इज पॉजिटिव वैल्यू। तो अगर ये वैल्यू पॉजिटिव होगी तो उस कंडीशन पर ये कंप्लीट अंडर रूट b² माइनस 4ac भी पॉजिटिव होगा। और अगर ये एक वैल्यू हमें गिवन कर रहा है, एक वैल्यू यहाँ से मिल रही है, तो उस कंडीशन पर हमें जो रूट मिलेंगे वो 2 टाइप्स के रूट मिलेंगे। किस तरह से, x इज इक्वल टू माइनस बी प्लस रूट ऑफ b² माइनस 4ac अपॉन 2a एंड माइनस b माइनस रूट ऑफ b² माइनस 4ac अपॉन 2a। इस तरह से 2 रूट्स हमें यहाँ पर मिल रहे हैं। तो इससे हम एक कंडीशन क्या डिराइव कर सकते हैं कि फर्स्ट कंडीशन इज इफ b² माइनस 4ac इज ग्रेटर देन 0। तो ये फर्स्ट कंडीशन हमने यहाँ से लिया हुआ है और इस कंडीशन पर रूट के नेचर हमें कैसे मिल रहे हैं, यहाँ से देखिए हमें 2 डिफरेंट रूट मिल रहे हैं। तो हम यहाँ से लिख सकते हैं 2 डिफरेंट रियल रूट्स और ये जो यहाँ से वैल्यूज़ मिलेंगी ये हमें रियल नंबर मिलेंगे। रियल नंबर मीन्स ये हमें फ्रैक्शन के फॉर्म पे भी मिल सकते हैं, डेसिमल के फॉर्म पर भी मिल सकते हैं, नेगेटिव, पॉजिटिव, कोई भी वैल्यूज़ हमें यहाँ से मिल सकती है। तो अगर b² माइनस 4ac 0 से बड़ा होगा तो उस कंडीशन पर हमें रूट्स हैं वो 2 डिफरेंट रियल रूट्स मिलेंगे। ओके, इसके बाद सेकेंड कंडीशन देखते हैं। सेकेंड कंडीशन में हम यहाँ से लेते हैं इफ़, यहाँ पर मैं लिखती हूँ इफ़ b² माइनस 4ac इज इक्वल टू 0। तो b² माइनस 4ac जब 0 के इक्वल होगा तो उस कंडीशन पर ये जो टोटल टर्म है ये कंप्लीट 0 हो गया।
और अगर ये कंप्लीट 0 होता है तो उस कंडीशन पर हमें x की वैल्यूज़ कैसे मिल जाएंगी? x हमें यहाँ से मिल जाएगा -b/2a, और दूसरी ये वैल्यू तो पूरी 0 हो गई, तो हम इसके आगे कोई वैल्यू डिराइव नहीं कर सकते। इसका मतलब है कि इसकी जो वैल्यू हमें मिल रही है दैट इज x इज इक्वल टू -b/2a। तो अगर b² - 4ac 0 के इक्वल है, या हम कहें डिस्क्रिमिनेंट इज इक्वल टू 0, देन वी गेट 2 इक्वल रूट्स। क्योंकि देखिए ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, इसका मतलब हमें 2 रूट्स मिलेंगे, और यहाँ से हमें एक ही वैल्यू मिल रही है। इसका मतलब है कि जो हमें रूट मिलेंगे वो तो 2 मिलेंगे, पर दोनों की वैल्यूज़ इक्वल होंगी। तो जब ये 0 होगा तब इक्वल रूट्स हमें मिलेंगे। थर्ड कंडीशन इज इफ b² - 4ac इज स्मॉलर देन 0, या हम कहें b² - 4ac अगर नेगेटिव होगा। तो अगर b² - 4ac नेगेटिव होगा तो उस कंडीशन पर जब हम करेंगे इसे माइनस, तो अगर सपोज मान लीजिए b² - 4ac ये नेगेटिव वैल्यू हमें दे रहा है, तो उस कंडीशन पर हमें पता है कि किसी भी रियल नंबर का अगर हम स्क्वायर फाइंड करें तो वो पॉजिटिव होता है, नेगेटिव नहीं होता। या हम कहें कि हम नेगेटिव नंबर के स्क्वायर रूट फाइंड नहीं कर सकते, अगर हम उसे फाइंड करेंगे तो वो हमें रियल नहीं मिलेंगे। उसके लिए एक नया नंबर सिस्टम आता है जो हमने नंबर सिस्टम के चैप्टर में स्टडी किया है, दैट इज़ इमेजिनरी नंबर। तो उस कंडीशन पर ये जो रूट है वो हमें इमेजिनरी मिलेंगे, रियल रूट नहीं मिलेंगे। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं नो रियल रूट्स। ओके, तो यहाँ पर नेचर ऑफ रूट्स टॉपिक में हमें यहाँ पर इसके 3 नेचर मिल रहे हैं। फर्स्ट इज इफ b² - 4ac इज ग्रेटर देन 0 देन वी गेट 2 डिफरेंट रियल रूट्स, एंड सेकेंड इज इफ b² - 4ac इज इक्वल टू 0 देन वी गेट 2 इक्वल रूट्स, एंड थर्ड इज इफ b² - 4ac इज लेस देन 0 देन वी गेट नो रियल रूट्स, एक भी रियल रूट्स हमें नहीं मिलेंगे। और यहाँ पर 2 इक्वल हम बोल सकते हैं 2 इक्वल रियल रूट्स, ये भी रियल है, ये भी रियल है, पर यहाँ पर दोनों रूट की वैल्यू डिफरेंट होगी, यहाँ पर दोनों रूट की वैल्यू सेम होगी, और यहाँ पर हमें रियल रूट ही नहीं मिलेंगे। ओके, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन करते हैं। एग्जाम्पल देखिए, हमें गिवन है फाइंड द डिस्क्रिमिनेंट ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन 2x² - 4x + 3 इज इक्वल टू 0 एंड हेंस फाइंड द नेचर ऑफ इट्स रूट। तो यहाँ पर हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन गिवन है, इसका डिस्क्रिमिनेंट हमें फाइंड करना है। मैंने आपको बताया था डिस्क्रिमिनेंट इज b² - 4ac ये होता है। तो यहाँ से अगर हम डिस्क्रिमिनेंट फाइंड कर लें और इसका साइन फाइंड कर लें कि ये नेगेटिव है पॉजिटिव है, मीन्स हम ये फाइंड कर लें कि ये ग्रेटर देन 0 है या स्मॉलर देन 0 है, तो उस कंडीशन पर हम इसका नेचर बता सकते हैं। तो यहाँ से अगर हम देखें तो a की वैल्यू यहाँ पर गिवन है 2, b की वैल्यू है -4 एंड c की वैल्यू है 3। तो अगर हम डिस्क्रिमिनेंट में वैल्यू पुट करें तो ये हो जाएगा -4² - 4 × 2 × 3, और यहाँ से -4² इज 16, -4 × 2 इज 8, 8 × 3 इज 24, 16 - 24 इज -8। तो यहाँ से जो d की वैल्यू है d इज लेस देन 0, क्योंकि ये नेगेटिव वैल्यू मिल रही है। तो अगर d की वैल्यू 0 से स्मॉल है, इसका मतलब कि इसके नो रियल रूट्स। हमने अभी कंडीशन स्टडी किया है कि अगर ये वैल्यू d की वैल्यू नेगेटिव होती है तो उस कंडीशन पर हमें रियल रूट्स नहीं मिलते, इमेजिनरी रूट्स मिलते हैं। तो यहाँ पर हमें इस कंडीशन में रियल रूट्स नहीं मिलेंगे। ओके, इसके बाद हम NCERT बुक की एक्सरसाइज 4.4 के क्वेश्चंस देखते हैं। NCERT एक्सरसाइज 4.4 के क्वेश्चंस देखिए। फर्स्ट क्वेश्चन में हमें गिवन है फाइंड द नेचर ऑफ रूट्स ऑफ द फॉलोइंग क्वाड्रेटिक इक्वेशंस
इफ़ द रियल रूट एग्जिस्ट देन फाइंड देम। हमें यहाँ पर सबसे पहले नेचर फाइंड करना है, और अगर इनका नेचर रियल रूट का है तो उस कंडीशन पर हमें उस रूट को फाइंड करना है। सबसे फर्स्ट कंडीशन हमें गिवन है 2x स्क्वायर माइनस 3x प्लस 5 इज इक्वल टू 0। तो सबसे पहले हम डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू फाइंड करते हैं। डिस्क्रिमिनेंट इज b स्क्वायर माइनस 4ac। अब यहाँ पर देखिए b की वैल्यू क्या है, -3, देन a is 2 and c is 5। -3 square is 9, 4 into 2 is 8, 8 into 5 is 40। Then 9 minus 40 is minus of 31। तो यहाँ पर d की वैल्यू हमें नेगेटिव मिल रही है, मतलब d की वैल्यू हमें 0 से स्मॉलर मिल रही है। और अगर d की वैल्यू 0 से स्मॉलर होती है, इसका मतलब हमें इमेजिनरी रूट मिलते हैं। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं इसके रियल रूट नहीं मिल रहे हैं, तो इस कंडीशन पर हम इसे फाइंड नहीं करेंगे। अगर रियल रूट मिलेंगे तभी हम उसे फाइंड करेंगे। नेक्स्ट देखिए, सेकंड पे हमें यहाँ पर गिवन है 3x स्क्वायर माइनस 4 अंडर रूट 3x प्लस 4 इज इक्वल टू 0। तो यहाँ से अगर हम इसे ax स्क्वायर प्लस bx प्लस c से कंपेयर करें तो a की वैल्यू है 3, b की वैल्यू है -4 अंडर रूट 3 एंड c की वैल्यू है 4। नेचर पता करने के लिए हम डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू फाइंड करते हैं, एंड डिस्क्रिमिनेंट इज b स्क्वायर माइनस 4ac। b की वैल्यू है यहाँ पर -4 अंडर रूट 3, ये हो गया -4 अंडर रूट 3 स्क्वायर -4 इंटू a की वैल्यू है 3 एंड c की वैल्यू है 4। -4 अंडर रूट 3 होल स्क्वायर, इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 4 इंटू 4 दैट इज 16, 16 इंटू 3 इज 48, -4 इंटू 3 इज 12, 12 इंटू 4 इज अगेन 48। यहाँ पर 48 माइनस 48, d की वैल्यू हो गई 0। अगर d की वैल्यू 0 होती है, इसका मतलब हमें मिलता है 2 इक्वल रियल रूट। तो यहाँ पर हमें रियल रूट्स तो मिल रहे हैं, तो इसलिए हम इसे फाइंड करेंगे। तो रूट्स का जो कंडीशन था दैट इज x इज इक्वल टू -b प्लस माइनस अंडर रूट b स्क्वायर माइनस 4ac अपॉन 2a, ये होता है। अब इसमें वैल्यूज़ पुट करते हैं, तो यहाँ से ये हो जाएगा -b दैट इज माइनस ऑफ -4 अंडर रूट 3 अपॉन 2a, 2 इंटू a इज़ 3। यहाँ से ये जो वैल्यू है दैट दिस इज़ द वैल्यू ऑफ डिस्क्रिमिनेंट एंड दिस इज़ 0, तो हम यहाँ पर डायरेक्ट इसे 0 कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ से हमें x की वैल्यू क्या मिल गई, 4 अंडर रूट 3 अपॉन 6। 2 से अगर हम डिवाइड करेंगे न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में, तो ये हमें यहाँ से मिल जाएगा 2 अंडर रूट 3 अपॉन 3, इसे हम लिख सकते हैं 2 अपॉन रूट 3। तो इसके 2 रूट्स हमें मिल गए, 2 अपॉन रूट 3 एंड 2 अपॉन रूट 3। इस तरह से हम इसे फाइंड करेंगे। तो यहाँ पर रियल रूट एग्जिस्ट कर रहा था तो हमने फाइंड किया, और यहाँ पर रियल रूट एग्जिस्ट नहीं कर रहा था इसलिए हम यहाँ पर फाइंड नहीं कर रहे हैं। ओके, इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड हमें यहाँ पर गिवन है 2x स्क्वायर माइनस 6x प्लस 3 इज इक्वल टू 0। तो यहाँ पर अगर हम d की वैल्यू फाइंड करेंगे तो ये हो जाएगा -6 स्क्वायर माइनस दैट इज b स्क्वायर देन -4ac, c की वैल्यू है 3। 6 स्क्वायर इज 36 माइनस 4 इंटू 2 इज 8, 8 इंटू 3 इज 24। तो 36 माइनस 24 ये हो जाएगा 12। तो यहाँ पर d की वैल्यू 12 मिल रही है, दैट इज़ पॉजिटिव मिल रही है। इसका मतलब यहाँ पर हमें 2 डिफरेंट रियल रूट्स मिलेंगे।
तो उसे फाइंड करते हैं। तो हमें x दैट इज़ रूट की वैल्यू मिलती है -b प्लस माइनस रूट ऑफ b स्क्वायर माइनस 4ac अपॉन 2a। तो यहाँ से देखिए b की वैल्यू है -6, तो ये हो जाएगा -6 प्लस माइनस हमने यहाँ पर b स्क्वायर माइनस 4ac इस टर्म की वैल्यू फाइंड की है 12, तो ये हो गया 12 अपॉन 2 इंटू a की वैल्यू है 2। सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 6 प्लस माइनस √12 को सॉल्व करेंगे तो ये हमें मिल जाएगा 2√3 अपॉन 4। तो इस तरह से 2 रूट्स हमें मिल गए, 6 प्लस 2√3 अपॉन 4 एंड 6 माइनस 2√3 अपॉन 4। ये हमें 2 इसके डिफरेंट रूट्स मिल गए। इस तरह से हम इसे फाइंड कर लेंगे। इसके बाद हम सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकेंड क्वेश्चन में हमें गिवन है फाइंड द वैल्यूज ऑफ k फॉर ईच ऑफ द फॉलोइंग कंडीशंस सो दैट दे हैव 2 इक्वल रूट्स। हमें यहाँ पर a b c किसी भी एक प्लेस पर कोई अननोन वैल्यू k गिवन है और उस अननोन वैल्यू k की वैल्यू फाइंड करनी है जब कंडीशन क्या हो, जब उनके रूट्स इक्वल होंगे। तो फर्स्ट यहाँ पर हमें गिवन है 2x स्क्वायर प्लस kx प्लस 3 इज इक्वल टू 0। तो हमने स्टडी किया है कि अगर 2 इक्वल रूट्स होते हैं, 2 इक्वल रियल रूट्स, तो इस कंडीशन पर d की वैल्यू क्या होती है 0। ओके, d क्या होता है b स्क्वायर माइनस 4ac, तो ये हो जाएगा 0। इसका मतलब हो गया b स्क्वायर किसके इक्वल हो जाएगा 4ac के। अब यहाँ पर अगर हम b a c की वैल्यू पुट कर दें तो हमें अननोन k मिल जाएगा। तो यहाँ पर ये बात याद रखनी है कि अगर 2 इक्वल रूट्स की कंडीशन गिवन है मतलब d को हमें 0 से इक्वेट करना है। तो यहाँ पर b की वैल्यू है k, तो ये हो गया k स्क्वायर, a की वैल्यू है यहाँ पर 2 और c की वैल्यू है 3। तो इस तरह से k हमें क्या मिल गया स्क्वायर रूट ऑफ 4 इंटू 2 दैट इज 8, 8 इंटू 3 इज 24। तो इस तरह से k हमें क्या मिल जाएगा प्लस माइनस 2√6। ये हमें k की वैल्यू मिल गई और यही वैल्यू हमें फाइंड करनी थी। इसी पे सेकंड दिया हुआ है kx इंटू एक्स माइनस 2 प्लस 6 इज इक्वल टू 0 और इसे हमें सॉल्व करना है। तो सबसे पहले इस kx को मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हो जाएगा kx स्क्वायर माइनस 2kx प्लस 6 इज इक्वल टू 0। अब d को 0 से इक्वेट करते हैं क्योंकि इसमें भी 2 रियल रूट्स मिल रहे हैं। तो ये हो जाएगा b स्क्वायर माइनस 4ac इज 0, दैट मीन्स b स्क्वायर इज 4ac। तो यहाँ पर b की प्लेस पर क्या वैल्यू है -2k, तो ये हो जाएगा -2k स्क्वायर। a की प्लेस पे वैल्यू है k एंड c की प्लेस पर वैल्यू है 6। सॉल्व करेंगे इसे तो ये हो गया 4k स्क्वायर और यहाँ से ये हो जाएगा 4 इंटू 6 इज 24k। तो यहाँ से देखिए यहाँ पर भी k है और यहाँ पर भी k है, तो यहाँ से एक k तो कैंसिल हो गया, तो k की वैल्यू हमें क्या मिल जाएगी 24/4 दैट इज 6। तो k की वैल्यू हमें मिल गई 6 सेकेंड कंडीशन पर और प्लस माइनस 2√6 फर्स्ट कंडीशन पर। इसके बाद हम थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन देखिए, हमें थर्ड कंडीशन पर गिवन है इज इट पॉसिबल टू डिज़ाइन a rectangular mango groove whose length is twice its breadth and the area is 800 meter square, if so find length and breadth। तो हमें यहाँ पर गिवन है कि अगर हम एक रेक्टेंगुलर की ब्रेड्थ देखें तो ब्रेड्थ अगर हम x ले लें तो हमें गिवन है लेंथ इज ट्वाइस द ब्रेड्थ। तो यहाँ पर लेंथ क्या हो जाएगा इसका ट्वाइस, इसका दोगुना। तो अगर हम ब्रेड्थ को लेते हैं x तो लेंथ हमें मिल जाएगा 2x और हमें दिया हुआ है एरिया।
एरिया हमें यहाँ पर गिवन है 800 मीटर स्क्वायर। तो अगर हम रेक्टेंगल का एरिया देखें तो उस कंडीशन पर रेक्टेंगल का एरिया हमें मिलता है लेंथ इनटू ब्रेड्थ। ओके, एरिया हमें गिवन है 800, लेंथ हमें मिल रहा है 2x, ब्रेड्थ हमें मिल रहा है x। तो सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा, अगर इस 2 को ट्रांसफ़र कर दें तो हमें मिल जाएगा x स्क्वायर इज़ 800 अपॉन 2, तो x स्क्वायर क्या मिल गया 400। इसका मतलब x हमें क्या मिल जाएगा प्लस माइनस 20। x की वैल्यू हमें मिल गई प्लस माइनस 20, पर हम नेगेटिव वैल्यू को कंसीडर नहीं करेंगे क्योंकि लेंथ है और लेंथ ब्रेड्थ ये कभी नेगेटिव नहीं हो सकता। तो इस कंडीशन पर हमें x की वैल्यू मिल गई 20। इसका मतलब ब्रेड्थ हमें मिल गया 20 मीटर, तो लेंथ क्या हो जाएगा 2 × 20 दैट इज़ 40 मीटर। ओके, तो इस तरह से लेंथ और ब्रेड्थ हम इस तरह से फाइंड कर सकते हैं। तो हमें क्वेश्चन में पूछा गया है कि क्या ये कंडीशन पॉसिबल है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे येस इट दिस कंडीशन इज़ पॉसिबल। इसके बाद 4th क्वेश्चन देखिए, हमें गिवन है इज़ द फॉलोइंग सिचुएशन इज़ पॉसिबल, इफ़ सो डिटरमाइन देयर प्रेजेंट डेज। यहाँ पर भी हमें सबसे पहले चेक करना है कि क्या ये कंडीशन पॉसिबल है या नहीं। हमें दिया हुआ है द सम ऑफ द एजेस ऑफ 2 फ्रेंड्स इज़ 20 ईयर। किन्हीं 2 फ्रेंड्स के एजेस का सम 20 ईयर्स है। 4 years ago the product of their ages in year was 48। 4 years ago उन दोनों के एज का जो प्रोडक्ट था वो 48 था। तो हम यहाँ से ले सकते हैं लेट एज ऑफ फर्स्ट फ्रेंड इज़ x ईयर, तो एज ऑफ सेकेंड फ्रेंड क्या हो जाएगा, सेकेंड फ्रेंड की एज हो जाएगी 20 माइनस x, क्योंकि हमें क्वेश्चन में गिवन है कि दोनों के एज का सम 20 ईयर है। अब अगर हम फाइंड करें 4 years ago, तो 4 साल पहले अगर हम देखें तो फर्स्ट फ्रेंड की एज क्या हो जाएगी, फर्स्ट फ्रेंड की एज हो जाएगी x माइनस 4 एंड सेकेंड फ्रेंड की एज हो जाएगी 20 माइनस x माइनस 4 दैट इज़ 16 माइनस x। ओके, अब हमें क्वेश्चन में गिवन है कि अगर हम 4 years ago में दोनों के एजेस ले और उनका प्रोडक्ट करें, तो यहाँ पर प्रोडक्ट करते हैं x माइनस 4 इंटू 16 माइनस x, तो इनका प्रोडक्ट कितना मिलता है 48। और हमें फाइंड करना है कि क्या ये कंडीशन पॉसिबल है। तो वो चेक करने के लिए यहाँ से हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाते हैं और क्वाड्रेटिक इक्वेशन के डिस्क्रिमिनेंट फाइंड करेंगे। अगर उसका डिस्क्रिमिनेंट हमें रियल रूट के अकॉर्डिंग मिलता है, मतलब ये कंडीशन पॉसिबल है, तो यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो गया 16x माइनस एक्स स्क्वायर माइनस 64 प्लस 4x इज इक्वल टू 48। यहाँ से सारे टर्म्स को ट्रांसफ़र करेंगे तो ये हो जाएगा पॉजिटिव, और यहाँ से ये हो गया माइनस 16x माइनस 4x प्लस 64 प्लस 48 इज इक्वल टू 0। एक्स स्क्वायर ये दोनों ऐड करेंगे, ये हो गया माइनस 28 प्लस इन दोनों को ऐड करेंगे 8 4 इज़ 12 देन 7 प्लस 4 इज़ 11, तो ये हो गया 112 इज इक्वल टू 0। तो यहाँ से a की वैल्यू हमें मिल रही है 1, b की वैल्यू मिल रही है माइनस 20 एंड c की वैल्यू मिल रही है 112। डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू फाइंड करते हैं, तो यहाँ से d हमें मिल जाएगा b स्क्वायर माइनस 4ac, तो b की वैल्यू है यहाँ पर माइनस ऑफ 20, ये हो गया माइनस 20 स्क्वायर, देन a की वैल्यू है 1, c की वैल्यू है 112। 20 स्क्वायर इज 400 माइनस ऐसे मल्टीप्लाई करिए, ये हो जाएगा 8 448। सॉल्व करेंगे तो ये हमें मिल गया माइनस ऑफ 448। तो यहाँ से डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू नेगेटिव मिल रही है, दैट मीन्स ये लेस देन 0 है। अगर ये लेस देन 0 है, इसका मतलब
दिस इज़ द कंडीशन ऑफ नो रियल रूट्स। तो यहाँ पर रियल रूट नहीं मिल रहे हैं। इसका मतलब हमें सबसे पहले क्वेश्चन में पूछा गया है इज़ इट पॉसिबल, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं इट इज़ नॉट पॉसिबल। ओके, इस तरह से हम इसे सॉल्व कर सकते हैं। इसके बाद लास्ट 5th क्वेश्चन देखते हैं। 5th क्वेश्चन हमें गिवन है इज इट पॉसिबल टू डिज़ाइन अ रेक्टेंगुलर पार्क ऑफ पेरीमीटर 80 मीटर एंड एरिया 400 मीटर स्क्वायर, इफ सो फाइंड इट्स लेंथ एंड ब्रेड्थ। हमें इस तरह से रेक्टेंगुलर पार्क की पेरीमीटर गिवन है, पेरीमीटर इज 80 मीटर एंड हमें गिवन है एरिया, एरिया हमें गिवन है 400 मीटर स्क्वायर। और अगर हम एक ही रेक्टेंगल की बात करें जिसका पेरीमीटर होगा 80 मीटर और एरिया 400 मीटर स्क्वायर, तो क्या ये पॉसिबल है, हमें ये चेक करना है। अगर पॉसिबल है तो हमें लेंथ और ब्रेड्थ फाइंड करनी है। तो हमें पता है किसी भी रेक्टेंगल की पेरीमीटर क्या होती है, पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल, ये हमें मिलता है 2 इंटू एक्स प्लस वाई। यहाँ से 2 इंटू एक्स प्लस वाई, अगर हम लेंथ को x ले लें और ब्रेड्थ को y ले लें, तो यहाँ से ये हो जाएगा 2 इंटू एक्स प्लस वाई। तो हमें पेरीमीटर की वैल्यू गिवन है 80, तो ये हो जाएगा 2x प्लस 2y इज इक्वल टू 80। तो यहाँ से अगर हम x की वैल्यू फाइंड करें तो ये हमें मिल जाएगा 80 माइनस 2y अपॉन 2, दैट मीन्स x इज 40 माइनस y। इसे हम ले लेते हैं इक्वेशन नंबर 1। ओके, नेक्स्ट इज एरिया, एरिया ऑफ रेक्टेंगल। रेक्टेंगल का एरिया होता है x इंटू वाई इफ x इज लेंथ एंड y इज ब्रेड्थ, और हमें एरिया दिया हुआ है 400, तो यहाँ से 400 हमें मिल गया x इंटू वाई। इसे हम ले लेते हैं इक्वेशन नंबर 2। अब इक्वेशन नंबर 2 में x की प्लेस पर इक्वेशन 1 से वैल्यू पुट करते हैं, तो ये हो जाएगा यहाँ से 400 इज इक्वल टू x की प्लेस पे हमने पुट कर दिया 40 माइनस वाई और y एज इट इज़ है। सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा 400 इज इक्वल टू 40y माइनस वाई स्क्वायर। इन दोनों टर्म्स को ट्रांसफ़र करेंगे तो ये हो जाएगा y स्क्वायर माइनस 40y प्लस 400 इज इक्वल टू 0। यहाँ पर a की प्लेस पे वैल्यू है 1, b की प्लेस पर वैल्यू है माइनस 40 और c की प्लेस पर है वैल्यू 400। ओके, अब सॉल्व करते हैं, डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू फाइंड करते हैं। तो ये हो जाएगा b स्क्वायर माइनस 4ac, दैट मीन्स माइनस 40 स्क्वायर माइनस 4 इंटू 1 इंटू 400। 40 स्क्वायर इज 1600 और यहाँ से 4 इंटू 4 इज 1600, तो ये मिल गया 0। अगर डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू 0 मिल रही है, इसका मतलब हमें ये कंडीशन मिल रहा है 2 इक्वल रियल रूट्स। 2 इक्वल रियल रूट्स हमें यहाँ पर मिलेंगे, तो हम उसे फाइंड कर सकते हैं। तो उसके लिए हम x का फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, दैट इज़ माइनस बी प्लस माइनस बी स्क्वायर माइनस 4ac अपॉन 2a। तो ये जो टर्म है ये तो 0 हो गया है क्योंकि हमने यहाँ से फाइंड किया। तो यहाँ से मैं यहाँ पर लिख रही हूँ x की वैल्यू हमें क्या मिल जाएगी, माइनस b की वैल्यू है यहाँ से माइनस 40 अपॉन 2a, 2 इंटू a इज़ 1। तो यहाँ से x हमें मिल जाएगा, सॉरी यहाँ पर देखिए x फॉर्मूला है और हमें यहाँ पर जो वेरिएबल क्वांटिटी मिल रही है दैट इज़ y, तो हम यहाँ से y की वैल्यू फाइंड कर रहे हैं। ओके, तो y हमें यहाँ से मिल गया 40 अपॉन 2 दैट इज़ 20 मीटर एंड y इज़ ब्रेड्थ।
तो यहाँ से हमें ये जो मिल रहा है दैट इज़ ब्रेड्थ की वैल्यू मिल गई 20 मीटर। और हमें लेंथ अगर फाइंड करना है तो लेंथ क्या मिल जाएगा, लेंथ इज़ यहाँ से देखिए 40 माइनस बाय दैट इज़ 40 माइनस 20, लेंथ इज़ ऑल्सो 20 मीटर। तो इसका लेंथ भी 20 मीटर है और ब्रेड्थ भी 20 मीटर है, हम यहाँ से इसे फाइंड कर सकते हैं। ओके, आज की क्लास में हमने स्टडी किया कि किस तरह से हम किसी भी रूट के नेचर डिसाइड करते हैं कि उसके डिस्क्रिमिनेंट की बेसिस पर। अगर डिस्क्रिमिनेंट नेगेटिव है तो रूट हमें रियल रूट्स वहाँ पर नहीं मिलेंगे। अगर डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू पॉजिटिव है तो उस कंडीशन पर हमें 2 डिफरेंट रियल रूट्स मिलेंगे, और अगर डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू 0 है तो हमें 2 इक्वल रियल रूट्स मिलेंगे। तो आज की क्लास में हम यहीं तक करते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट चैप्टर स्टडी करेंगे दैट इज़ अरिथमेटिक प्रोग्रेशन।